Hello students, in today's lecture on atoms for class 12, we shall have discussion on alpha particle trajectory and impact parameter. Also, we shall discuss the distance of closest approach, then Niels Bohr model. In previous lectures, we already discussed the Rutherford nuclear model, the Thomson model. Also, we discussed the alpha scattering experiment performed by Rutherford with the help of his research students Geiger and Marsden. We already know that in case of experimental arrangement, we discussed it that whenever alpha particles are incident on a gold foil or gold nucleus, then many of the alpha particles are able to penetrate the gold foil and were going straight without any deflection. In this diagram you can see many alpha particles were able to penetrate the gold foil, which is of thickness approximately of the order of 10 raised to the power minus 7 meter. Most of the alpha particles were able to penetrate it, and some alpha particles, approximately 0.14% alpha particles, are able to deflect by small angles that is greater than 1 degree. Few alpha particles, nearly 1 out of 8,000, were deflected through large angles, maybe greater than 90 degree, right? And then it was also observed that some of the alpha particles were deflected by making 180 degree angle without touching this gold nucleus. They were revert back, they were going back from a minimum distance from this gold nucleus. That minimum distance also we shall discuss. And also we discussed, it was also observed in alpha scattering experiment that the number of alpha particles, when we draw it with the in respect of angle of scattering theta, number of alpha particles emitted or reaching at a screen, that is n theta, if it is drawn in respect of theta, which is angle of scattering, then we found that the number is inversely proportional to sine raised to the power 3 theta by 2, or you can say it is directly proportional to cosec raised to the power 4 theta by 2. So if we increase the angle of scattering, then number of alpha particles reaching on screen will decrease, right? So now we want to discuss this alpha particle trajectory and impact parameter. So to discuss it, alpha particle trajectory ko discuss karne ke liye sabse pehle hume pata hona chahiye ki dekhiye impact parameter hota kya hai. Pehle to hume isko janna hoga. इंपैक्ट पैरामीटर जब हमें पता चल जाएगा तो अल्फा पार्टिकल की ट्रेजेक्ट्री हमें पता चल जाएगी. तो देखिए, जो अल्फा स्केटरिंग एक्सपेरिमेंट था उसमें हमारे पास एक न्यूक्लियस था, गोल्ड न्यूक्लियस, ठीक है, ये गोल्ड न्यूक्लियस जेड ई, ठीक है. एक अल्फा पार्टिकल जो सीधे इस न्यूक्लियस के सेंटर की तरफ आ रहा था, इस सेंटर की तरफ आने वाले जो अल्फा पार्टिकल की डायरेक्शन है, इसको हम सेंट्रल लाइन ऑफ द न्यूक्लियस कहते हैं. This is central line of the nucleus. Central line of nucleus. ठीक है, अभी impact parameter का definition आपको समझ में आएगा. ये यहां पर center है nucleus का, तो center की direction में, center of nucleus की direction में जो ये direction होगा, ये जो line होगा, ये central line of the nucleus कहलाएगा. इस direction में जो भी alpha particle जा रहा था, वो अल्फा पार्टिकल इस गोल्ड न्यूक्लियस को बिना टच किए इससे मिनिमम डिस्टेंस, ये जो मिनिमम डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस से ये वापस रिपेल हो रहा था, ठीक है. और कुछ अल्फा पार्टिकल्स ऐसे थे जो यहां से जा रहे थे इस तरीके से कुछ अल्फा पार्टिकल्स जा रहे थे. और ये अल्फा पार्टिकल्स, जैसे मैंने आपको बताया, जैसे जैसे एंगल ऑफ स्केटरिंग बढ़ा, वैसे वैसे नंबर डिक्रीज हो रहा था. तो ये वाला जो अल्फा पार्टिकल है, ये इस तरफ डिफ्लेक्ट हो गया, ठीक है, इस तरफ डिफ्लेक्ट हो गया इस तरीके से. और कुछ अल्फा पार्टिकल्स 90 डिग्री एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट हो रहे थे, जैसे कि ये अल्फा पार्टिकल है और ये अल्फा पार्टिकल डिफ्लेक्ट हो रहा था 90 डिग्री एंगल बनाते हुए, इस तरीके से चला गया.
कुछ अल्फा पार्टिकल्स ऐसे थे, कुछ अल्फा पार्टिकल्स ऐसे थे जो 90 से कम एंगल बनाते हुए अपने ओरिजिनल डायरेक्शन से डिफ्लेक्ट हो रहे थे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो अल्फा पार्टिकल है वो इस तरीके से डिफ्लेक्ट हुआ, जबकि इसका ओरिजिनल डायरेक्शन ये था, ये ओरिजिनल डायरेक्शन था, ठीक है, ये ओरिजिनल डायरेक्शन था, ये एंगल थीटा हो गया, एंगल ऑफ डिफ्रैक्शन जिसको हम कह सकते, एंगल ऑफ स्केटरिंग जिसे हम कह सकते हैं, ये एंगल थीटा, ये ओरिजिनल डायरेक्शन था लेकिन इस तरफ चला गया इस कोल्ड न्यूक्लियस की वजह से, और ये जो डायरेक्शन है ये सेंट्रल लाइन है, और ये जो डायरेक्शन है जहां पर ये अल्फा पार्टिकल 90 से कम एंगल बनाते हुए स्केटर्ड हो रहा है, इसको हम इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर ये डायरेक्शन कहलाएगा जहां पर जस्ट ये 90 डिग्री से जहां स्केटरिंग हो रहा था, डेविएशन हो रहा था, 90 से कम जहां डेविएशन हो रहा है उसे हम इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर नाम देते हैं। इससे कम एंगल बनाते हुए भी कुछ अल्फा पार्टिकल्स ऐसे जा रहे थे, और जो दूर वाला अल्फा पार्टिकल था वो तो सीधे ही जा रहा था बिना किसी डिफ्लेक्शन के। इस तरीके से ये ट्रेजेक्ट्री है, ऐसे ही नीचे की तरफ के जो अल्फा पार्टिकल्स हैं वो आगे जाएंगे। तो ये इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर और ये सेंट्रल लाइन, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर और सेंट्रल लाइन के बीच ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है इसे हम कहते हैं इम्पैक्ट पैरामीटर। क्या कहते हैं? इम्पैक्ट पैरामीटर। तो ये इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर है और ये सेंट्रल लाइन है, ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस हुआ इसे हमने क्या कहा? ये कहलाता है इम्पैक्ट पैरामीटर। क्या कहलाता है? इम्पैक्ट पैरामीटर। आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि इम्पैक्ट पैरामीटर क्या है। फिर से एक बार देखिए, ये है गोल्ड न्यूक्लियस, ये गोल्ड न्यूक्लियस है, गोल्ड न्यूक्लियस, ठीक है, गोल्ड न्यूक्लियस के सेंटर की तरफ जो ये लाइन होती है इसे सेंट्रल लाइन कहते हैं, और इस डायरेक्शन में जाने वाला अल्फा पार्टिकल सबसे ज्यादा एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट होता है, ये 180 डिग्री एंगल बनाते हुए वापस लौट आया, ये गोल्ड न्यूक्लियस को टच नहीं कर पाया। जैसे जैसे इस सेंट्रल लाइन से अल्फा पार्टिकल की डिस्टेंस बढ़ रही है, यानी जैसे जैसे इस इम्पैक्ट पैरामीटर की डिस्टेंस बढ़ रही है वैसे वैसे जो डिफ्लेक्शन एंगल है, ये एंगल ऑफ स्केटरिंग है, ये कम होता चला जा रहा है। यहाँ 180 था, यहाँ 180 से क्या था? कम था, लेकिन 90 से ज्यादा है ये, और यहाँ पर आप देखें तो 90 और यहाँ पर 90 से कम हो गया, और जो पार्टिकल जितना इस सेंटर लाइन से दूर है वो उतना ही कम एंगल ऑफ स्केटरिंग बनाते हुए डिफ्लेक्ट हो रहा है, ठीक है। तो ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर है, मैंने आपको बताया। इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर कौन सी डायरेक्शन को हम कंसीडर करेंगे? ये डायरेक्शन होगी जहां पर अल्फा पार्टिकल लेस देन 90 डिग्री एंगल बनाते हुए ये स्केटर हो रहा है, 90 के जस्ट से जस्ट कम वाला एंगल, ये इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर हो गया इसका डायरेक्शन। ये डायरेक्शन इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर और ये सेंट्रल लाइन, सेंट्रल लाइन और इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर के बीच जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसे हम कहते हैं इम्पैक्ट पैरामीटर। यही मैंने ऊपर लिखा है, इम्पैक्ट पैरामीटर में बी डिफाइंड एज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन द सेंट्रल लाइन ऑफ द न्यूक्लियस एंड इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर ऑफ द इंसिडेंटेड अल्फा पार्टिकल। ये इंसिडेंटेड अल्फा पार्टिकल है, इसका ये सेंट्रल लाइन है और ये इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर है, इन दोनों के बीच में जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इसे हम कहते हैं इम्पैक्ट पैरामीटर। क्या कहते हैं? इम्पैक्ट पैरामीटर। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। यहाँ इस डायग्राम में आपको ये क्लियर हो रहा है कि जैसे जैसे इम्पैक्ट पैरामीटर वी की वैल्यू बढ़ती है, यानी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जैसे जैसे अल्फा पार्टिकल इस सेंट्रल लाइन से दूर जाता है वैसे वैसे उसका एंगल ऑफ स्केटरिंग जो है कम होता चला जाता है, एंगल ऑफ डेविएशन कम होता चला जाता है। जो दूर अल्फा पार्टिकल है वो तो बिना किसी डिफ्लेक्शन के जा रहा है, ठीक है, केवल वही ज्यादा एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट हो रहे हैं जो अल्फा पार्टिकल इस गोल्ड न्यूक्लियस के नजदीक है, और जो एकदम सेंट्रल लाइन की डायरेक्शन में अल्फा पार्टिकल जा रहा है वो तो सबसे ज्यादा एंगल बनाते हुए वापस लौट रहा है, यानी 180 डिग्री एंगल बनाते हुए यहाँ पर डिफ्लेक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर ये जो इम्पैक्ट पैरामीटर है इसका जो एक्सप्रेशन है वो आपको ध्यान रखना होगा, इसका डेरिवेशन अभी हम नहीं करेंगे, ये सिलेबस में नहीं है 12th क्लास में। तो इम्पैक्ट पैरामीटर को वी से रिप्रेजेंट किया जाता है और ये होता है 1/4π ε₀ जेड ई स्क्वायर अपॉन कैपिटल ई कॉट ऑफ थीटा अपॉन टू, कॉट ऑफ थीटा अपॉन टू, या फिर इसको लिख सकते हैं भाई 1/4π ε₀ को क्या लिखते हैं? के लिख सकते हैं, ठीक है, के होता है ये, और ये के जेड ई स्क्वायर अपॉन ई, ई क्या है? काइनेटिक एनर्जी है,
किसका, एल्फा पार्टिकल का, और ये थीटा अपॉन टू। इस तरीके से हम यहाँ पर लिख सकते हैं, ये इम्पैक्ट पैरामीटर का फॉर्मूला है जो आपको याद रखना चाहिए। यहाँ पर के का जो वैल्यू है, वेयर के इज इक्वल टू 1/4 पाई एप्सिलॉन 0, एंड ई ई इज एनर्जी ऑफ एल्फा पार्टिकल, काइनेटिक एनर्जी ऑफ एल्फा पार्टिकल, काइनेटिक एनर्जी ऑफ एल्फा पार्टिकल, और काइनेटिक एनर्जी ऑफ एल्फा पार्टिकल किसके बराबर है, 1/2 mv² के बराबर है। काइनेटिक एनर्जी ऑफ एल्फा पार्टिकल किसके बराबर है, 1/2 mv² के बराबर है। अब यहां से देखिए, इसमें हम केसेस लेते हैं, केस नंबर वन ले लेते हैं। केस वन की मैं बात करता हूं, केस वन में ये कहता हूं कि इफ इंपैक्ट पैरामीटर इज लार्ज, सॉरी, इफ इंपैक्ट पैरामीटर इज लार्ज देन कॉट थीटा अपॉन टू, ये भी क्या हो जाएगा, विल बी लार्ज, ये भी लार्ज हो जाएगा। क्लियर है? यदि इंपैक्ट पैरामीटर, इस फॉर्मूले से आप देख सकते हैं, इस फॉर्मूले में यदि वी की वैल्यू ज्यादा है तो ऑब्वियसली कॉट थीटा अपॉन टू की वैल्यू ज्यादा होगी। वी लार्ज है तो कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज होगा, और जब कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज है तो उस केस में थीटा क्या हो जाएगा, देन थीटा विल बी स्मॉल। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है इट मीन्स एल्फा पार्टिकल्स ट्रेवलिंग फार अवे फ्रॉम न्यूक्लियस सफर स्मॉल डिफ्लेक्शंस। ये स्मॉल डिफ्लेक्शन सफर करते हैं, जिनके लिए इंपैक्ट पैरामीटर का वैल्यू ज्यादा होता है उनका डिफ्लेक्शन स्मॉल होता है। यही तो मैंने आपको बताया था, जैसे ये जो लास्ट वाला एल्फा पार्टिकल है, इसके लिए इंपैक्ट पैरामीटर सबसे ज्यादा है तो इसका डिफ्लेक्शन जीरो है। जैसे जैसे एल्फा पार्टिकल इस न्यूक्लियस से दूर जा रहा है, सेंटर लाइन से दूर जाता है, वैसे वैसे उसका ये जो एंगल है डिफ्लेक्शन का, ये कम होता चला जाता है। जितना एल्फा पार्टिकल इस न्यूक्लियस के नजदीक होगा, उसका थीटा का वैल्यू उतना ही ज्यादा होगा, यानी वो उतना ही ज्यादा एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट हो जाएगा अपने इनिशियल पाथ से। तो जब बी लार्ज है तो कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज होगा, ये मैथमेटिकली यहाँ पर प्रूव भी हो गया कि बी लार्ज होने पर कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज होगा, और कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज होने पर थीटा स्मॉल हो जाएगा। ठीक है, मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग थीटा स्मॉल हो जाएगा, क्योंकि जब थीटा स्मॉल होगा तभी कॉट थीटा अपॉन टू लार्ज होता है। इसका मतलब यह है कि जब एल्फा पार्टिकल दूर ट्रेवल करता है न्यूक्लियस से, तो उसको स्मॉल डिफ्लेक्शन सफर होते हैं, यानी उस पर ज्यादा प्रभाव न्यूक्लियस का नहीं पड़ता। केस नंबर टू की हम बात करेंगे, यहां पर केस टू की बात करेंगे, और केस टू में हम ले लेते हैं, इफ इंपैक्ट पैरामीटर इज स्मॉल, यदि ये केस लेते हैं, इंपैक्ट पैरामीटर स्मॉल होगा तो ऑब्वियसली ये जो कॉट थीटा अपॉन टू है ये स्मॉल हो जाएगा, कॉट थीटा अपॉन टू स्मॉल हो जाएगा। और जब कॉट थीटा अपॉन टू स्मॉल होगा तो उस केस में आप जानते हैं थीटा क्या हो जाएगा, थीटा विल बी लार्ज। ठीक है, कॉट थीटा अपॉन टू स्मॉल होने का मतलब थीटा लार्ज हो जाएगा, और थीटा लार्ज होने का मतलब यह है कि एल्फा पार्टिकल्स ट्रेवलिंग क्लोज टू द न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के क्लोज यदि कोई अल्फा पार्टिकल ट्रेवल करता है, जो जितना नजदीक होगा न्यूक्लियस के, सफर लार्ज, उसका डिफ्लेक्शन क्या होगा, लार्ज होगा, सफर लार्ज डिफ्लेक्शंस उसको सफर होंगे। और ये इस डायग्राम में क्लियर है, मैंने यही तो आपको बताया था कि कोई अल्फा पार्टिकल जितना नजदीक होगा सेंटर लाइन के, न्यूक्लियस के जितना नजदीक होगा, वो उतना ही ज्यादा एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट होगा। जैसे कि ये 180 से जो सबसे नजदीक है सेंटर लाइन के, और ये 90 से ज्यादा लेकिन 180 से कम है, और ये 90 से
और ये लेस देन 90, यानी जैसे जैसे दूर जाएगा अल्फा पार्टिकल वैसे वैसे डिफ्लेक्शन का एंगल कम हो जाएगा, कम एंगल बनाते हुए डिफ्लेक्ट होगा, यानी दूर वाले अल्फा पार्टिकल पर इस न्यूक्लियस का प्रभाव कम होगा और जो पास में अल्फा पार्टिकल है उस पर न्यूक्लियस का प्रभाव मैक्सिमम होगा, जो सबसे नजदीक है उस पर मैक्सिमम होगा। अगर इसमें एक केस और हम ले सकते हैं, यदि इम्पैक्ट पैरामीटर इस सेंटर लाइन की बात करें तो इस सेंटर लाइन के लिए इम्पैक्ट पैरामीटर 0 होगा, तो डिफ्लेक्शन का वैल्यू 180 आना चाहिए। चेक करते हैं, जब हम बात करते हैं क्या नाम से केस थर्ड की, यदि मैं बात करूं यहाँ पर केस थर्ड में यदि इम्पैक्ट पैरामीटर 0 है, इम्पैक्ट पैरामीटर 0 होने का मतलब है अल्फा पार्टिकल सेंटर लाइन की डायरेक्शन में ट्रेवल कर रहा है, तो उस केस में कॉट थीटा अपॉन 2 0 हो जाएगा, कॉट थीटा अपॉन 2 0 हो जाएगा। और जब कॉट थीटा अपॉन 2 0 होगा तो आप जानते हैं 0 किसका वैल्यू है, cot 90 0 होता है, cot 90 0 होता है, तो यहाँ से थीटा अपॉन 2 बराबर 90 आ जाएगा। और जब 90 डिग्री आया तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई, 180 डिग्री। थीटा की वैल्यू कितनी आई, 180 डिग्री। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि दैट इज अल्फा पार्टिकल्स ट्रेवलिंग डायरेक्टली डायरेक्टली टूवर्ड्स द सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस विल रिट्रेस इट्स पाथ, विल रिट्रेस इट्स पाथ। तो वो अपने पाथ को क्या करेगा, रिट्रेस करेगा। और यही तो मैंने इस डायग्राम में आपको बताया था, यहां पर पार्टिकल अपने पाथ को रिट्रेस कर रहा है। ये अल्फा पार्टिकल जिसके लिए इम्पैक्ट पैरामीटर की वैल्यू 0 है, ये डायरेक्टली ट्रेवल कर रहा है टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस, तो इसने क्या किया, पाथ को रिट्रेस किया। और देखिए इस अल्फा पार्टिकल ने गोल्ड न्यूक्लियस को टच भी नहीं किया, ये गोल्ड न्यूक्लियस से एक मिनिमम डिस्टेंस तक जाता है और उस मिनिमम डिस्टेंस से ही ये वापस लौट आता है, यानी इसके लिए थीटा का वैल्यू 180 डिग्री होगा। तो ये इम्पैक्ट पैरामीटर की हमने बात की, उम्मीद है आपको ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट पॉइंट जो हम बात करेंगे वो है डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच की हम बात करेंगे अब। डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का मतलब क्या है, डेफिनेशन मैंने आपके सामने लिखी हुई है। इट इज द मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन अल्फा पार्टिकल एंड सेंटर ऑफ न्यूक्लियस। मिनिमम डिस्टेंस होता है किसके बीच, अल्फा पार्टिकल और सेंटर ऑफ न्यूक्लियस यानी गोल्ड न्यूक्लियस, व्हेन दिस अल्फा पार्टिकल इज ट्रेवलिंग डायरेक्टली टुवर्ड्स द सेंट्रल लाइन ऑफ द न्यूक्लियस। तो देखिए समझते हैं इसको, ये है न्यूक्लियस, गोल्ड न्यूक्लियस जिसे आप कह सकते हो, गोल्ड न्यूक्लियस, ठीक है, ये गोल्ड न्यूक्लियस है जिसका चार्ज आपने लिया Z(E)Z79 होता है गोल्ड न्यूक्लियस के लिए, आप ये जानते हैं जेड का वैल्यू कितना होता है, 79 होता है। चलिए ये इसका सेंटर है और इस सेंटर की डायरेक्शन में जो अल्फा पार्टिकल आता है इस डायरेक्शन को हम सेंटर लाइन कहते हैं। इस डायरेक्शन में जो अल्फा पार्टिकल आ रहा है, मान लीजिए यहां से कोई अल्फा पार्टिकल वी वेलोसिटी के साथ चलता है, कितनी वेलोसिटी के साथ, ये अल्फा पार्टिकल है और ये अल्फा पार्टिकल भी वेलोसिटी के साथ यहां से अपनी जर्नी स्टार्ट करता है और किस तरफ जाता है, न्यूक्लियस की तरफ जाता है। जैसे जैसे ये न्यूक्लियस की तरफ जाता है तो इसकी वेलोसिटी कम होती चली जाती है, क्यों, अल्फा पार्टिकल पॉजिटिव है, गोल्ड न्यूक्लियस भी पॉजिटिव है, इसलिए रिपल्सन होगा और रिपल्सन के कारण क्या होगा, रिपल्सन के कारण इसकी वेलोसिटी अल्फा पार्टिकल की जैसे जैसे ये गोल्ड न्यूक्लियस की तरफ बढ़ेगा वैसे वैसे कम होती चले जाएगी, ठीक है, और यहां जाकर के इसकी वेलोसिटी 0 हो जाएगी, यानी यहां पर इसकी काइनेटिक एनर्जी, यहां यदि ये वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है इसका मतलब अल्फा पार्टिकल के पास काइनेटिक एनर्जी है, लेकिन जैसे ही यहां जाएगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी, जैसे जैसे ये अल्फा पार्टिकल गोल्ड न्यूक्लियस की तरफ जा रहा है वैसे वैसे इसकी काइनेटिक एनर्जी कम होती चले जा रही है। अब आप जानते हैं एनर्जी के नाइदर बी क्रिएटेड नॉर डिस्ट्रॉयड, तो काइनेटिक एनर्जी किसी और फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है और वो फॉर्म क्या है, पोटेंशियल एनर्जी। यहां जाकर के पूरी तरह काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो चुकी है। तो ये मिनिमम डिस्टेंस है गोल्ड न्यूक्लियस और इस अल्फा पार्टिकल के बीच, जिस मिनिमम डिस्टेंस से आगे अल्फा पार्टिकल गोल्ड न्यूक्लियस की तरफ नहीं जा सकता बिकॉज ऑफ रिपल्सन बिटवीन गोल्ड न्यूक्लियस एंड अल्फा पार्टिकल। दिस मिनिमम डिस्टेंस, यहां से यहां तक की ये जो मिनिमम डिस्टेंस है इसे हम कहते हैं डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच,
ये क्या कहलाता है, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। उम्मीद है आपको ये डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच समझ में आया होगा। यही मैंने लिखा हुआ है, मिनिमम डिस्टेंस बिटवीन अल्फा पार्टिकल एंड सेंटर ऑफ न्यूक्लियस। ये अल्फा पार्टिकल है, यहां तक गया और यहां जाने के बाद ये वापस लौटता है, क्योंकि यहां से आगे ये नहीं जाएगा क्योंकि रिपल्सन बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। यहां पर इसकी काइनेटिक एनर्जी पूरी तरह पोटेंशियल एनर्जी में बदल चुकी है अल्फा पार्टिकल की, तो इस जगह से अल्फा पार्टिकल वापस लौट आएगा। तो अल्फा पार्टिकल और गोल्ड न्यूक्लियस के बीच जो मिनिमम डिस्टेंस होगा वो यहां से यहां तक का होगा। इसे ही हम कहते हैं डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। क्लोजेस्ट अप्रोच मतलब सबसे ज्यादा नजदीक कितन का डिस्टेंस, सबसे ज्यादा जो नजदीक का डिस्टेंस है वही तो डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच कहलाएगा। और ये आप जानते हैं, ये है आपका वेलोसिटी वेक्टर, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर, जहां से अल्फा पार्टिकल इस तरीके से डिफ्लेक्ट हो रहा था, ये आपका इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर है। और जो थीटा एंगल बनाते हुए यदि कोई अल्फा पार्टिकल इस इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर की डायरेक्शन में जाता है, ये है इनिशियल, इनी INITIAL, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर, इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर और इस सेंटर लाइन के बीच में जो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, आप जानते हैं ये क्या कहलाता है, इंपैक्ट पैरामीटर कहलाता है। ये क्या कहलाता है, इंपैक्ट पैरामीटर, ये बात भी आप अच्छे से जानते हैं। तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंग हमने क्या किया है, एक अल्फा पार्टिकल लिया है जिसका चार्ज कितना है, अल्फा पार्टिकल का चार्ज 2e होता है। ये जो अल्फा पार्टिकल है इसका चार्ज कितना होता है, +2e होता है अल्फा पार्टिकल का चार्ज। हैविंग एनर्जी ई, इसकी जो एनर्जी है वेलोसिटी वी है, तो जो एनर्जी होगी वो कितनी होगी, ½mv², और ये एनर्जी कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी इन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। किस यूनिट में है ये एनर्जी, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। और ये किस तरफ डायरेक्टेड है, टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द न्यूक्लियस, ये सेंटर ऑफ न्यूक्लियस की तरफ जा रहा है। और न्यूक्लियस का चार्ज कितना है, Ze। एज अल्फा पार्टिकल मूव टूवर्ड्स द न्यूक्लियस, जैसे जैसे अल्फा पार्टिकल न्यूक्लियस की तरफ जाता है, द फोर्स ऑफ रिपल्सन बिटवीन द न्यूक्लियस एंड अल्फा पार्टिकल इंक्रीजेज। जैसे जैसे ये अल्फा पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, जैसे जैसे ये न्यूक्लियस की तरफ जाता है, न्यूक्लियस भी पॉजिटिव है, वैसे वैसे अल्फा पार्टिकल और गोल्ड न्यूक्लियस के बीच फोर्स ऑफ रिपल्सन बढ़ता जाता है। वैसे वैसे अल्फा पार्टिकल की वेलोसिटी फोर्स ऑफ रिपल्सन बढ़ने के कारण कम होती चले जाती है, यानी इसकी काइनेटिक एनर्जी कम होती चले जाती है। और कम होने का मतलब वो काइनेटिक एनर्जी दूसरे एनर्जी में बदल रही है, ठीक है। ड्यू टू दिस फोर्स ऑफ रिपल्सन द वेलोसिटी ऑफ अल्फा पार्टिकल गोज ऑन डिक्रीजिंग। वेन द डिस्टेंस बिटवीन द अल्फा पार्टिकल एंड द न्यूक्लियस इज इक्वल टू डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। जब अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस के बीच का डिस्टेंस डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच के बराबर है, तो अल्फा पार्टिकल रेस्ट में आ जाता है। और इस जगह जब अल्फा पार्टिकल रेस्ट में आ जाता है, कहां पर रेस्ट में आ जाता है, इस जगह रेस्ट में आ जाता है अल्फा पार्टिकल, ठीक है। यहां पर अल्फा पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी पूरी तरह पोटेंशियल एनर्जी में बदल चुकी है। और यहां पर जो सिस्टम होगा पोटेंशियल एनर्जी के लिए, एक तो होगा गोल्ड न्यूक्लियस और एक खुद अल्फा पार्टिकल होगा। तो इस पॉइंट पर हम कह सकते हैं, इस पॉइंट पर क्या लिखेंगे, एट दिस पॉइंट द काइनेटिक एनर्जी ऑफ अल्फा पार्टिकल, वी मे राइट दैट काइनेटिक एनर्जी ऑफ अल्फा पार्टिकल किसके बराबर हो जाएगा, इस पॉइंट पर ये बराबर हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी ऑफ सिस्टम। किस सिस्टम, सिस्टम किस किस का सिस्टम, दैट इज अल्फा पार्टिकल, एक तो अल्फा पार्टिकल है और दूसरा कौन है, एंड द न्यूक्लियस, अल्फा पार्टिकल एंड द न्यूक्लियस, इन दोनों का सिस्टम है, अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस का सिस्टम है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी ऑफ अल्फा पार्टिकल बराबर है पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम, यानी अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस के सिस्टम के बराबर है। अब यहां पर काइनेटिक एनर्जी कितनी है, ½mv² है अल्फा पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी। और जो आपका अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस का जो पोटेंशियल एनर्जी होगा वो क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला आप जानते हैं, यदि मैं आपको बताऊं, यदि मैं आपको पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला बताऊं, तो देखिए पोटेंशियल एनर्जी का जो रिलेशन होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं। पोटेंशियल एनर्जी देखिए वैसे होता है V इज इक्वल टू W अपॉन Q होता है, तो W बराबर पोटेंशियल इंटू चार्ज, यही तो पोटेंशियल एनर्जी होता है, पोटेंशियल इंटू चार्ज होता है। और ये पोटेंशियल किसका, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के कारण इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, कहां पर, r0 डिस्टेंस पर।
और क्यू किसका चार्ज है, अल्फा पार्टिकल का चार्ज है। तो पोटेंशियल पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस एट डिस्टेंस आर जीरो, इसको मल्टीप्लाई कर दें अल्फा पार्टिकल के चार्ज से, तो हमें क्या मिल जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी मिल जाएगा। तो देखिए पोटेंशियल एनर्जी ऑफ अल्फा सिस्टम यानी अल्फा पार्टिकल और न्यूक्लियस का जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या लिखा जाएगा, एक तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस, ड्यू टू न्यूक्लियस, न्यूक्लियस एट डिस्टेंस, एट डिस्टेंस, एट डिस्टेंस आर जीरो, एक तो ये होगा। इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें किससे, चार्ज ऑफ अल्फा पार्टिकल से, चार्ज ऑफ अल्फा पार्टिकल, ठीक है, अल्फा पार्टिकल का जो चार्ज है उससे हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब देखिए ये तो काइनेटिक एनर्जी तो हाफ एम वी स्क्वायर है, ठीक है, और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस एट डिस्टेंस आर जीरो। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला तो आप जानते ही हैं। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की यदि हम बात करें तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का जो फॉर्मूला है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है वी इज इक्वल टू के क्यू अपॉन आर, ये होता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला। अब यहां पर के तो के ही रहेगा और क्यू की जगह आ जाएगा क्या, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के कारण हम पोटेंशियल निकाल रहे हैं, तो न्यूक्लियस का चार्ज हो गया जेड ई अपॉन डिस्टेंस, कितनी डिस्टेंस पर निकाल रहे हैं, आर जीरो डिस्टेंस पर निकाल रहे हैं, तो ये पोटेंशियल होगा के जेड ई अपॉन आर जीरो। तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू न्यूक्लियस, तो के और न्यूक्लियस का चार्ज हो गया जेड ई, ठीक है, अपॉन डिस्टेंस आर जीरो, और इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा चार्ज ऑफ एल्फा पार्टिकल, और एल्फा पार्टिकल का चार्ज है टू ई, कितना है एल्फा पार्टिकल का चार्ज, टू ई। अब इसको हम सॉल्व कर लें, इसको हम सॉल्व कर लें तो हाफ एम वी स्क्वायर इज इक्वल टू टू के जेड ई स्क्वायर हो जाएगा अपॉन आर जीरो, ठीक है। तो आगे लिखते हैं इसको, आगे लिखेंगे इसको, आगे लिखते हैं, हाँ जी, तो हमारे पास आ गया हाफ एम बी स्क्वायर, काइनेटिक एनर्जी हाफ एम बी स्क्वायर इज इक्वल टू आ गया किसके, वन अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 जेड टू जेड ई स्क्वायर अपॉन आर जीरो, ये आ गया। या फिर इससे पहले वाला स्टेप भी आप लिख सकते हो, हाफ एम बी स्क्वायर इज इक्वल टू टू के जेड ई स्क्वायर अपॉन आर जीरो, ये पहले वाला स्टेप होगा, और के की जगह हमने ये लिख दिया, तो इसको इस तरीके से लिख दिया, हाफ एम बी स्क्वायर इज इक्वल टू इतना आ गया, हाफ एम बी स्क्वायर इज इक्वल टू इतना आ गया। और यहां से हाफ एम बी स्क्वायर, हाफ एम बी स्क्वायर दोबारा से लिख लेता हूँ इसको मैं, ठीक है, दोबारा से लिख लेता हूँ, 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 और ये 2 जेड ई स्क्वायर अपॉन आर जीरो, ठीक है। अब ये जो एनर्जी है ये कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी है, इस काइनेटिक एनर्जी को ई लिख दिया, तो 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 टू जेड ई स्क्वायर अपॉन आर जीरो। तो यहां से डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच आप निकाल लीजिए, आर जीरो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये इधर चला जाएगा, ई इधर आ जाएगा, तो 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 और टू जेड ई स्क्वायर अपॉन हाफ एम वी स्क्वायर, ये यही तो ई था, इसको इधर ले आया मैं, या फिर लिख सकते हैं आर जीरो इज इक्वल टू 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 और ये हो जाएगा टू जेड ई स्क्वायर अपॉन ई, ठीक है, ये हो जाएगा। यदि आप इससे लिखें तो ई लिख देंगे, ई की जगह हाफ एम वी स्क्वायर लिखें तो ये आ जाएगा। ये आपका क्या आ गया, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का फॉर्मूला आ गया, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच का फॉर्मूला आ गया, ठीक है, जिसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं या इसकी जगह के भी लिख सकते हैं, आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं, आर जीरो इज इक्वल टू टू और ये के है तो के जेड ई स्क्वायर अपॉन ई, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच को हमने निकाल लिया। तो इस तरीके से डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच हम कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच हम इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए इससे आगे बढ़ेंगे और इससे आगे फिर अब हम बात करेंगे, इससे आगे फिर हम बात करेंगे इंपैक्ट पैरामीटर की, बात हो गई नील्स बोर मॉडल की, अब हम बात करेंगे नील्स बोर मॉडल पर आएंगे, नील्स बोर मॉडल क्या था, किस तरीके से दिया गया था, इसकी अब हम बात करेंगे।
तो ये यहाँ तक हमारा कंप्लीट होता है, थॉमसन मॉडल, रदरफोर्ड मॉडल एंड अल्फा पार्टिकल स्केटरिंग एक्सपेरिमेंट, और उससे रिलेटेड मैंने सारे पॉइंट्स आपको बता दिए। अच्छा, यहाँ पर यदि आप एक बात और देखना चाहें, चलो मैं बाद में ही बताऊंगा वो, पहले नील्स बोर मॉडल की हम बात कर लेते हैं। नील्स बोर मॉडल क्या था? नील्स बोर नाम के वैज्ञानिक थे बेटा, जिन्होंने इस मॉडल को दिया था। नील्स बोर नाम के वैज्ञानिक थे, नील्स बोर मॉडल। इन नील्स बोर ने ये कहा कि जो रदरफोर्ड ने मॉडल दिया है वो एक करेक्ट मॉडल है। ठीक है, यही मैंने इसमें लिखा हुआ है, दिस मॉडल वॉज गिवन बाय नील्स बोर टू एक्सप्लेन द फेल्योर ऑफ रदरफोर्ड मॉडल। आप जानते हैं रदरफोर्ड मॉडल फेल हो गया स्टेबिलिटी ऑफ एटम को एक्सप्लेन करने में, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ चक्कर लगा रहे हैं, लाइक द रिवोल्यूशन ऑफ प्लैनेट्स अराउंड सन, तो जब इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं तो वो एनर्जी रेडिएट करेंगे, और एनर्जी रेडिएट करेंगे तो वो उनकी जो रेडियस है सर्कुलर पाथ की, वो कंटिन्यूअसली कम होती चले जाएगी, और स्पाइरल पाथ फॉलो करते हुए वो इलेक्ट्रॉन्स जो है कंटिन्यू एक एक सिचुएशन ऐसी आएगी जब वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के साथ क्या करेंगे, कोलैप्स हो जाएंगे, और यानी एटम की स्टेबिलिटी वहां पर नहीं रह पाएगी। तो इसे एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे कौन, नील्स बोर। और ये भी कहा कि क्यों एटम डिस्क्रीट वेवलेंथ एमिट करते हैं, ये भी उनका फेल्योर था। तो इन दोनों फेल्योर को एक्सप्लेन करने के लिए नील्स बोर ने अपना मॉडल दिया। नील्स बोर ने कंसीडर किया कि रदरफोर्ड मॉडल इज ए करेक्ट मॉडल। रदरफोर्ड मॉडल को एज ए करेक्ट मॉडल लिया उन्होंने, गलत नहीं कहा कि रदरफोर्ड मॉडल इज ए करेक्ट मॉडल। एंड ही एक्सप्लेन विच एक्सप्लेन रदरफोर्ड मॉडल क्या एक्सप्लेन कर रहा था, एटॉमिक स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन कर रहा था। सो नील्स बोर कंसिडर्ड रदरफोर्ड मॉडल एज ए करेक्ट मॉडल टू एक्सप्लेन द एटॉमिक स्ट्रक्चर, बट ही ऑल्सो मेड सम एक्सपेरिमेंट। लेकिन इसके अलावा भी नील्स बोर ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे यूजिंग मैक्स प्लांक्स क्वांटम हाइपोथेसिस। मैक्स प्लांक नाम के वैज्ञानिक थे, मैक्स प्लांक पूरा नाम है उनका, मैक्स प्लांक क्वांटम हाइपोथेसिस का यूज करते हुए उन्होंने नील्स बोर वैज्ञानिक जो थे उन्होंने रदरफोर्ड मॉडल में ये प्लांक क्वांटम हाइपोथेसिस को, जो कि मैक्स प्लांक के द्वारा दी गई थी, उसे और ऐड कर दिया, और फिर उन्होंने अपना मॉडल पेश किया, इंक्लूडिंग मैक्स प्लांक क्वांटम थ्योरी एंड रदरफोर्ड न्यूक्लियर मॉडल। फाइनली नील्स बोर प्रपोज्ड एन एटॉमिक मॉडल। उसकी फाइनली नील्स बोर ने अपना एटॉमिक मॉडल प्रपोज किया, एंड हिज मॉडल वॉज बेस्ड ऑन द फॉलोइंग बेसिक पोस्टुलेट्स। और इनके मॉडल की कुछ ये बेसिक पोस्टुलेट्स हैं जिनकी बात हम कर रहे हैं। अकॉर्डिंग टू हिम, पहली पोस्टुलेट तो वही है जो कि रदरफोर्ड मॉडल कहता है, और वही मैंने यहां पर लिखा हुआ है। अकॉर्डिंग टू फर्स्ट पोस्टुलेट में नील्स बोर ने कहा, अकॉर्डिंग टू हिम यानी नील्स बोर के अनुसार, एंटायर पॉजिटिव चार्ज एंड मोस्ट ऑफ द मास ऑफ एन एटम इज कंसेंट्रेटेड इन ए स्मॉल वॉल्यूम कॉल्ड न्यूक्लियस विद इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्विंग अराउंड इट कंटिन्यूअसली लाइक द रिवोल्यूशन ऑफ प्लैनेट्स अराउंड द सन। यही बात तो रदरफोर्ड ने बोली थी, उसको एज इट इज इन्होंने ले लिया। नील्स बोर ने भी ये कहा कि एंटायर पॉजिटिव चार्ज एंड ऑलमोस्ट होल मास और मोस्ट ऑफ द मास ऑफ एन एटम इज कंसंट्रेटेड इन ए स्मॉल वॉल्यूम कॉल्ड न्यूक्लियस विद इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्विंग अराउंड इट। मतलब ये कहा उन्होंने कि जो, यदि मैं यहां पर आपको बताना चाहूं कि इनके अनुसार एटम का जो पॉजिटिव चार्ज है और मोस्ट ऑफ द मास है, वो सेंटर में एक स्मॉल वॉल्यूम में कंसेंट्रेटेड होता है, सेंटर में एक स्मॉल वॉल्यूम में कंसेंट्रेटेड होता है। इस स्मॉल वॉल्यूम को ही हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं। इस न्यूक्लियस में एटम का पूरा की पूरा पॉजिटिव चार्ज और पूरा की पूरा मास एटम का कंसंट्रेटेड माना जाता है, और इस न्यूक्लियस के चारों तरफ, ये जो न्यूक्लियस है इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं, इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगाते हैं, ये बात कही नील्स बोर ने अपने फर्स्ट पोस्टुलेट में। और इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के, ये न्यूक्लियस है, इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन वैसे ही चक्कर लगाते हैं जैसे कि प्लैनेट सन के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। आप देखिए, जब भी कोई पार्टिकल सर्कुलर मोशन में होता है, आप जानते हैं, तो उसको सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत होती है। तो फिर क्वेश्चन ये खड़ा होता है कि यहां पर इन इलेक्ट्रॉन्स को इस न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से मिलता है। वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बारे में नील्स बोर ने कहा कि इलेक्ट्रॉन्स को न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमने के लिए जो रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स है वो प्रोवाइड किया जाता है, दिया जाता है किसके द्वारा, द अट्रैक्टिव फोर्स बिटवीन न्यूक्लियस एंड इलेक्ट्रॉन। न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाला जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो सेंट्रिपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है। यही बात मैंने यहां पर लिखी है, द सेंट्रिपिटल फोर्स रिक्वायर्ड
फॉर द रिवोल्यूशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इज प्रोवाइडेड बाय इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन इलेक्ट्रॉन्स एंड न्यूक्लियस. इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इलेक्ट्रॉन्स को न्यूक्लियस के चारों तरफ रिवोल्यूशन करने के लिए रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है. आप जानते हैं किसी भी पार्टिकल को सर्कुलर मोशन में ट्रेवल करने के लिए, मूव करने के लिए उसे सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत है. तो यहां पर इलेक्ट्रॉन्स को न्यूक्लियस के चारों तरफ ट्रेवल करने के लिए, इलेक्ट्रॉन्स को न्यूक्लियस के चारों तरफ ट्रेवल करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स को किसकी जरूरत है, सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत है. और वो सेंट्रीपिटल फोर्स इन इलेक्ट्रॉन्स को इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रोवाइड करता है. आप जानते हैं न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव चार्ज है, तो इनके बीच लगेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. और वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ही इन इलेक्ट्रॉन्स को रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करता है. ठीक है. सो अकॉर्डिंग टू नील्स बोर फॉलोइंग इज द कंडीशन, फॉलोइंग कंडीशन इज ऑलवेज सेटिस्फाइड और अवॉइड फॉर स्टेबिलिटी ऑफ एन एटम. यहां से उन्होंने कहा कि जब सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स प्रोवाइड कर रहा है. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स प्रोवाइड करता है किसके बीच लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन्स के बीच लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है, इसी कंडीशन की वजह से एटम स्टेबल होता है. तो यहां पर उन्होंने स्टेबिलिटी ऑफ एटम को एक्सप्लेन किया इस तरीके से. यहां पर एफ सी सेंट्रीपिटल फोर्स है जिसे लिखा जाता है एम बी स्क्वायर अपॉन आर इज इक्वल टू एफ ई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच. न्यूक्लियस का चार्ज हो गया ये जेड ई और इलेक्ट्रॉन का हो गया ई अपॉन डिस्टेंस हम मान लेते हैं आर स्क्वायर. तो आप जानते हैं कूलम फोर्स जो होता है एफ इज इक्वल टू के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर होता है. तो के की जगह क्या आ गया, क्यू वन की जगह न्यूक्लियस का चार्ज आ गया, क्यू टू की जगह इलेक्ट्रॉन का चार्ज आ गया और आर स्क्वायर हो गया. ठीक है. ये इस तरीके से यहां पर लिखा गया. और यहां से इसको आप चाहें तो और थोड़ा सा मॉडिफाई करके लिख सकते हैं एम बी स्क्वायर अपॉन आर इज इक्वल टू के जेड ई स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर. ठीक है. या तो ऐसे लिख दीजिए या फिर इसमें आर कैंसिल हो रहा है तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं एम बी स्क्वायर, ये आर से ये आर कैंसिल होगा तो बराबर आ जाएगा के जेड ई स्क्वायर अपॉन आर के. इस तरीके से भी इसे लिखा जा सकता है. ये है फर्स्ट पोस्टुलेट ऑफ नील्स बोर. क्या है ये, फर्स्ट पोस्टुलेट है नील्स बोर का. दूसरा जो पोस्टुलेट इन्होंने दिया, नील्स बोर ने अपना सेकंड पोस्टुलेट दिया और सेकंड पोस्टुलेट में उन्होंने क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में बात की. किसके बारे में बात की, क्वांटम मैकेनिक्स के बारे में बात की. और सेकंड जो कंडीशन है जिसमें उन्होंने क्वांटम मैकेनिक्स को इन्वॉल्व किया, जिसमें उन्होंने बात की मैक्स प्लैंक्स क्वांटम हाइपोथेसिस की, उसके अनुसार क्या है. इसके अनुसार मैक्स प्लैंक क्वांटम हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग देखिए, इलेक्ट्रॉन्स कैन रिवॉल्व ओनली इन दोज ऑर्बिट्स. इलेक्ट्रॉन केवल उसी उन्हीं ऑर्बिट्स में चक्कर लगा सकते हैं. इलेक्ट्रॉन्स कैन रिवॉल्व ओनली इन दोज ऑर्बिट्स फॉर विच दियर एंगुलर मोमेंटम इज इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच अपॉन टू पाई. इलेक्ट्रॉन्स केवल उन्हीं ऑर्बिट्स में चक्कर लगा सकते हैं जिनके लिए एंगुलर मोमेंटम, जिनके लिए उनका एंगुलर मोमेंटम एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है. यानी एंगुलर मोमेंटम आप जानते हैं एम बी आर होता है. क्या होता है, एम बी आर. और ये h अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है यानी n से मल्टीप्लाई कर दिया. तो ये कंडीशन यहां पर आ गई, ये सेकंड पोस्टुलेट कहलाई, जहां पर n क्या है, n है आपका इंटीजर इंटीग्रल मल्टीपल है जिसकी वैल्यू 1, 2, 3 कुछ भी हो सकती है. तो क्या कहा कि नील्स बोर ने कहा कि जो ये एटम है, एटम में ये न्यूक्लियस है और इस न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन केवल उसकी उसी ऑर्बिट में चक्कर लगा सकता है जिस ऑर्बिट के लिए उस इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम एल से रिप्रेजेंट किया जाता है और लिखा जाता है आर क्रॉस पी. यदि स्केलर फॉर्म में लिखें तो आर इंटू पी लिखते हैं और आर और पी की जगह आ जाता है मोमेंटम एम बी. क्या आता है, एम बी. यानी एंगुलर मोमेंटम क्या हो गया, एम बी आर. मैंने आपको 11th क्लास में बताया था कि एल इज इक्वल टू आर क्रॉस पी होता है, पी की जगह एम बी लिखा तो आर एम बी आर हो गया. ठीक है. तो यहां पर ये जो कंडीशन आई, एंगुलर मोमेंटम इज इक्वल टू इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ एच अपॉन टू पाई, केवल जिस जिस ऑर्बिट के लिए इलेक्ट्रॉन ये कंडीशन सेटिस्फाई करता है उसी ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाएगा और जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन बिना एनर्जी लूज किए चक्कर लगाता है उस ऑर्बिट को हम बोर्स की स्टेशनरी ऑर्बिट कहते हैं. यही ऑर्बिट कहलाएगी बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट. क्या कहलाएगी,
वोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट। स्टेशनरी ऑर्बिट कहेंगे हम इसको, क्या कहेंगे? स्टेशनरी ऑर्बिट। स्टेशनरी ऑर्बिट इसलिए कहा गया है, इसको वोर्स के स्टेशनरी ऑर्बिट क्यों कहा गया? स्टेशनरी ऑर्बिट का मतलब होता है कि रिवॉल्विंग इन द परमिसेबल ऑर्बिट। जो इलेक्ट्रॉन है उसके लिए उसकी अपनी परमिसेबल ऑर्बिट है ये। इस इलेक्ट्रॉन के लिए ये परमिसेबल ऑर्बिट है, क्योंकि इस इलेक्ट्रॉन के लिए इस ऑर्बिट में इसका एंगुलर मोमेंटम एच अपॉन 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपल है। तो इलेक्ट्रॉन की उसकी अपनी परमिसेबल ऑर्बिट में यदि इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, तो वो इलेक्ट्रॉन कोई एनर्जी रेडिएट नहीं करता है, कोई एनर्जी रेडिएट नहीं करता है, तो उसे हम कहते हैं स्टेशनरी ऑर्बिट। जिस ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन कोई एनर्जी रेडिएट नहीं करता है, उसे हम स्टेशनरी ऑर्बिट कहते हैं, वोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट, जिसको मैं अलग से यहां पर लिख देता हूं, रिवॉल्विंग इन परमिसिबल ऑर्बिट, वाइल रिवॉल्विंग, अलग से लिख लीजिएगा। ये पोस्टुलेट तो मैंने ये बता ही दिया आपको, सेकंड पोस्टुलेट, लेकिन वोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट का मीनिंग बता रहा हूं। वोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट किसे कहते हैं? वाइल रिवॉल्विंग रिवॉल्विंग इन द परमिसिबल रिवॉल्विंग इन द परमिसिबल ऑर्बिट्स वाइल रिवॉल्विंग इन द परमिसिबल ऑर्बिट्स एन इलेक्ट्रॉन डज नॉट रेडिएट एनर्जी। कोई इलेक्ट्रॉन एनर्जी रेडिएट नहीं करता। एन इलेक्ट्रॉन डज नॉट रेडिएट एनर्जी। दीज नॉन रेडिएटिंग ऑर्बिट्स नॉन रेडिएटिंग ऑर्बिट्स आर कॉल्ड बोर्स नील्स बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट। समझ में आया होगा? मतलब बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट का मतलब वो है, देखिए ये सेकंड पोस्टुलेट यह कहता है कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं ऑर्बिट में चक्कर लगा सकते हैं जिनके लिए एंगुलर मोमेंटम एच अपॉन 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होता है। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर ये मान लेते हैं कि ये इस इलेक्ट्रॉन का परमिसिबल ऑर्बिट है। इस इलेक्ट्रॉन के लिए इस ऑर्बिट में इसका एंगुलर मोमेंटम एच अपॉन 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपल है। इसका मतलब ये जो ऑर्बिट है इलेक्ट्रॉन की परमिसिबल ऑर्बिट है। इस परमिसिबल ऑर्बिट में जब ये इलेक्ट्रॉन घूमेगा तो कोई एनर्जी का लॉस नहीं होगा, कोई एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा, कोई रेडिएशन एमिट नहीं करेगा। जब कोई एनर्जी रेडिएट नहीं करेगा, कोई रेडिएशन एमिट नहीं करेगा, तो उस केस में ये जो नॉन रेडिएटिंग ऑर्बिट है, जिस ऑर्बिट में कोई एनर्जी का लॉस नहीं होता, कोई एनर्जी रेडिएट नहीं होता इलेक्ट्रॉन के द्वारा, उस नॉन रेडिएटिंग ऑर्बिट को हम क्या कहते हैं? बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट कहते हैं। और सभी इलेक्ट्रॉन्स का अपना अपना बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट होता है, ठीक है? सभी का अपना अपना रेडियस होता है। जैसे इस इलेक्ट्रॉन का ये बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट है, यदि ये मैं दूसरा इलेक्ट्रॉन लेता हूं तो ये इसका बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट हो जाएगा, इस दूसरे इलेक्ट्रॉन का हो जाएगा, क्योंकि इस दूसरे ऑर्बिट में ही इस दूसरे वाले इलेक्ट्रॉन के लिए एंगुलर मोमेंटम एच अपॉन 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपल है। तो ये कहलाती है बोर्स स्टेशनरी ऑर्बिट, इसको ध्यान रखिएगा। थर्ड जो पोस्टुलेट है किसकी? नील्स बोर मॉडल की। वो क्या है कि इफ एन इलेक्ट्रॉन गोज फ्रॉम इनर ऑर्बिट टू आउटर ऑर्बिट, यदि कोई इलेक्ट्रॉन इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाता है, यदि कोई इलेक्ट्रॉन इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाता है तो एच न्यू एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। यानी यदि इलेक्ट्रॉन को इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाना है तो उसको एच न्यू एनर्जी की जरूरत होगी, इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब करके जाएगा बाई दैट पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन। वेयर एच इफ एन इलेक्ट्रॉन गोज फ्रॉम आउटर टू इनर ऑर्बिट देन एच न्यू एनर्जी इज रिलीज बाई दैट पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन, इट कैन बी सीन इन द डायग्राम गिवन बिलो। जैसे मैं ये लेता हूं कि ये न्यूक्लियस है, और न्यूक्लियस होता है पॉजिटिवली चार्ज। इस न्यूक्लियस के चारों तरफ ये मान लेता हूं ये सबसे जो क्लोजेस्ट ऑर्बिट होती है, सबसे नजदीक जो ऑर्बिट होती है न्यूक्लियस के, वो उस एटम की इनर ऑर्बिट कहलाती है। ये एक ऑर्बिट है, इनर ऑर्बिट है, और ये आउटर ऑर्बिट है जो एटम की पेरीफेरी के पास होती है। एटम की पेरीफेरी के पास जो ऑर्बिट होती है वो आउटर ऑर्बिट कहलाती है,
और जो ऑर्बिट न्यूक्लियस के सबसे नजदीक होती है वो इनर ऑर्बिट कहलाती है। तो ये एटम है पूरा, ये जो सॉलिड लाइन बना रहा हूं मैं, ये एटम की बाउंड्री है, ये एटम की पेरिफेरी है, ये पूरा एक एटम है, ठीक है। और ये एटम का क्या हो गया, ये हो गया आउटर ऑर्बिट, आउटर आउटर ऑर्बिट, ठीक है। और ये हो गया बेटा इनर ऑर्बिट, ये क्या हो गया इनर ऑर्बिट। इनर ऑर्बिट कौन सा होता है, जो न्यूक्लियस के सबसे नजदीक होता है। तो ये थर्ड पोस्टुलेट में नील्स बोर ने कहा कि यदि कोई इलेक्ट्रॉन इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाना चाहता है, यदि ये इलेक्ट्रॉन इनर से आउटर ऑर्बिट में जाना चाहता है, तो इसको इतनी एनर्जी सप्लाई देनी पड़ेगी, इलेक्ट्रॉन्स को इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी, यानी इस इलेक्ट्रॉन को इतनी एनर्जी चाहिए तभी जा करके ये इनर ऑर्बिट से आउटर ऑर्बिट में जाएगा, यानी इस समय ये एनर्जी को एब्जॉर्ब कर रहा है। लेकिन इसका उल्टा, यदि कोई इलेक्ट्रॉन अपनी आउटर ऑर्बिट से इनर ऑर्बिट में आना चाहता है, तो जितनी एनर्जी इसने इनर से आउटर में जाने के समय एब्जॉर्ब की थी, वो एनर्जी इसको रिलीज करनी होगी, वो एनर्जी इसको रिलीज करनी होगी। यानी जब इलेक्ट्रॉन इनर से आउटर ऑर्बिट में जाता है, इनर से आउटर ऑर्बिट में जाता है, तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तभी तो जाएगा। भाई जेब में पैसा होगा तभी तो मार्केट जाओगे, और मार्केट से जब वापस घर आते हो तो जो पैसा जेब में होता है उसको खर्च करके आते हो, है या नहीं। तो ये मान लीजिए घर है, ये इनर ऑर्बिट, और ये आउटर ऑर्बिट जो है मार्केट है, और ये इलेक्ट्रॉन वो व्यक्ति है जिसके पास ये इसको एच न्यू पैसा मिला, एच न्यू पैसा मिल करके ये इलेक्ट्रॉन चला गया मार्केट, और मार्केट में इसने जो है खाया पिया ऐश किया, और वापस शाम को जो है लौट के घर आया, यानी जितना पैसा था उतना पैसा खर्च करके ये वापस अपने घर लौट आया, लौट के बुद्धू घर को आया। तो वही हालत है यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन अपने इनर ऑर्बिट से जब आउटर ऑर्बिट में जाता है तो एच न्यू एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, और जब आउटर ऑर्बिट से इनर ऑर्बिट में आता है तो जो एनर्जी एब्जॉर्ब की थी उसको रिलीज करके अपने इनर ऑर्बिट में आ जाता है। मान लेता हूं कि जो इनर ऑर्बिट है इसकी एनर्जी E1 है, और जो आउटर ऑर्बिट है इसकी एनर्जी E2 है। तो जब एच न्यू एनर्जी अब्जॉर्ब करके इनर से आउटर में जा रहा है, और एच न्यू रिलीज करके आउटर से इनर में आ रहा है, तो इसका मतलब यह हुआ कि इनर ऑर्बिट और आउटर ऑर्बिट में एनर्जी का डिफरेंस है। तो आउटर और इनर ऑर्बिट की जो एनर्जी है, ये E2 आउटर ऑर्बिट की एनर्जी है, और इवन एनर्जी है इनर ऑर्बिट की। तो इन दोनों का जो एनर्जी डिफरेंस होगा, आउटर एनर्जी लेवल का, आउटर ऑर्बिट का जो एनर्जी है माइनस इनर ऑर्बिट का जो एनर्जी है, इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो किसके बराबर होगा, एच न्यू के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, एच न्यू के बराबर होगा। ये कहलाया थर्ड पोस्टुलेट, ये क्या कहलाया, थर्ड पोस्टुलेट किसका, नील्स बोर का। इस तरीके से नील्स बोर ने अपने मॉडल में ये तीन पोस्टुलेट्स दी थी जिसके बारे में मैंने आपसे चर्चा की। उम्मीद है आपको ये भी बातें समझ में आई होंगी। तो बच्चों, मैंने आज इस लेक्चर में आपसे बात की है कि जो इम्पैक्ट पैरामीटर है रदरफोर्ड अल्फा स्केटरिंग में, इम्पैक्ट पैरामीटर क्या होता है, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच क्या होती है, इसके अलावा हमने नील्स बोर मॉडल के तीनों पोस्टुलेट्स जाने। उम्मीद है आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। थैंक यू वेरी मच।